आज हम बनाने जा रहे हैं मटका चिकन, जो कि हांडी में बनेगा। इसलिए सारी तैयारियां हो चुकी हैं। ये हैं सारे गरम मसाले जो कि आप देख सकते हैं। ये है अदरक, लहसुन, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने कंडे की व्यवस्था करी है। यहाँ कोयले की व्यवस्था है। किचन के अंदर आप देख सकते हैं हमारी माता जी प्रिपेयर करते हुए। यह लाल मिर्च, जिसमें अदरक, लहसुन, प्याज का पेस्ट हमारी माता जी डालते हुए। और ये है हांडी, इसको हल्का सा गर्म किया जाएगा। इसमें थोड़ा सा तेल, और इसको अभी थोड़ी देर बाद हम रखेंगे हांडी के अंदर। हमारे माता जी किचन में हांडी चिकन तैयार करते हैं। ये है चिकन, इसको तैयार किया हुआ है। ये है प्याज, ये है पिसे मसाले, ये है नमक, काली मिर्च, ये है पिसे मसाले, ये है नमक, काली मिर्च, डाल दो।